तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हमारे पास जो है यहाँ पे एक टीवीएस स्पोर्ट बाइक का जो है इंजन रखा हुआ है। और देखिए ये इंजन जो है मैं आप लोगों को जो है पूरा फिटिंग का जो वीडियो है वो इस इंजन का जो है फिटिंग का वीडियो जो है वो मैं आपको नहीं दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मैंने पहले से जो है अपने चैनल पे जो है स्टार सिटी प्लस और स्टार सिटी का दोनों का जो है वीडियो डाल रखा है। सेम टू सेम इंजन होता है, कोई डिफरेंट नहीं। इंजन के अंदर गियर बॉक्स भी सेम होता है, क्रैंक का फिटिंग वगैरह सब जो है सेम होता है, कोई डिफरेंट नहीं है। बट इस इंजन का जो वीडियो मैं किस टॉपिक के किस चीज़ पे जो है किस टॉपिक पे जो है मैं बना रहा हूँ आज जो है मैं आप लोगों को जो है बता देता हूँ। तो सबसे पहले देखिए ये गाड़ी का जो यहाँ पे जो है पूरा गियर बॉक्स रखा हुआ है, और इस गाड़ी का 3 बार इंजन का काम हो गया। अभी 4th टाइम जो है ये गाड़ी मेरे पास आई है। 3 बार जो है इस गाड़ी का पहले इंजन का काम जो है करवा लिया है कहीं से, तो सक्सेस नहीं हो रहा। लास्ट टाइम जो है पहले जो है इस गाड़ी के अंदर 50 नंबर का 25 और 50 का पिस्टन बोर हो चुका है। उसके बाद एक बार जो है सिलेंडर किट डल गई है, पुरानी सिलेंडर किट डली, जिसमें 25 नंबर का जो है लास्ट टाइम अभी जो मेरे पास आई है 25 नंबर का इसमें जो है पिस्टन निकला है। तो देखिए गाड़ी प्रॉब्लम क्यों करी, और हर बार इस गाड़ी का जो है हाफ इंजन का काम किया गया है। तीनों बार जो है इस गाड़ी में जो है हाफ इंजन का काम किया गया है। तो इसका क्रैंक जो है वो सही बता रहे थे। तो अभी 4th टाइम जो ये गाड़ी कुछ 6-7 हज़ार किलोमीटर चली, और इसके बाद फिर से जो है इसका इंजन जो है फेल हो गया। तो देखिए अभी ये गाड़ी जो है मेरे पास आई है, तो इसमें देखिए क्या क्या चेंजेस करने वाले हैं। चेंबर वगैरह सब मैंने जो है पहले से क्लीन करके रखा है, इसका गियर बॉक्स वगैरह जो है सब सेटिंग कर रखा है। अब यहाँ पर जितने भी पार्ट्स जो हैं वो रखे हुए हैं उनके बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ। इन्हीं के अंदर जो है प्रॉब्लम है। तो देखिए सबसे पहले तो इस गाड़ी के अंदर जो इसका क्रैंक, तो देखिए क्रैंक में क्या प्रॉब्लम था। क्रैंक में देखिए इसे प्ले नहीं था इसके कनेक्टिंग रॉड में। जब मैंने इसको जो है रिपेयर करवा दिया, बेरिंग वगैरह सब जो है नए डलवा दिए इसके अंदर, और अभी जितने भी पार्ट्स हैं ये सारे न्यू हैं। तो पहले जो है मैं आपको इसका पिस्टन बार बार क्यों फेल हो रहा है उसके बारे में बताता हूँ। इसके कनेक्टिंग रॉड जो है इसमें ऊपर से जो प्ले है वो आवाज़ नहीं थी, इसका साइड में जो है वो प्ले ज़्यादा था, और ये एक साइड से पिस्टन को दबा रही थी। पिस्टन को जो है एक साइड से दबा रही थी। देखिए मैं आपको जो है इसका पिस्टन दिखा देता हूँ, पुराना वाला पिस्टन। ये देखिए इसका कार्बोरेटर साइड का जो पिस्टन है उस साइड से दबा के चलती है गाड़ी, इस साइड से जो है हर बार इसका पिस्टन जो है सही निकलता है। कस्टमर ने पहले भी जो है जहाँ गाड़ी दिखाया था उन्होंने 2-3 बार इसका इंजन जो चेक किया, अच्छे से चेक करवाया कहीं पे। एक बार फर्स्ट सेकंड टाइम इसका एजेंसी में भी जो है इसका काम हुआ था, तो वहाँ पर भी 7,000 रुपये लिए। अभी लास्ट टाइम जो काम किया था उसके अंदर भी इसके अंदर 6-7 हज़ार रुपये गाड़ी के लगे थे। तो इसके देखिए मैन जो मैंने इसका कनेक्टिंग राड है उसके अंदर जो है इसके प्रॉब्लम देखा। और दूसरा प्रॉब्लम कहाँ था, दूसरा प्रॉब्लम जो मैं मेरी हर वीडियो में बताता हूँ वही प्रॉब्लम निकला है इस गाड़ी के अंदर। इस गाड़ी के अंदर जो है पैसे बचाने के चक्कर में काम किया गया है। तो देखिए इस गाड़ी के अंदर ये पिस्टन निकला है, सैम कंपनी का पिस्टन निकला है। और ये पिस्टन जो है मतलब सैम कंपनी का पिस्टन ऐसे नहीं कि सही नहीं आते, अच्छे आते हैं, बट कुछ पिस्टन जो है उनमें प्रॉब्लम रह जाती है। सैम कंपनी के पिस्टन उतने नहीं चल पाते हैं जितने उषा के और गोड्स के जो है चलते हैं। तो इसके अंदर उसका पिस्टन डाला गया, और रिंग का सेटिंग बिल्कुल भी गंदा, एकदम से उल्टा सेटिंग कर रखा था। तो देखिए जितने भी पार्ट्स हैं अभी मैं इसमें देखिए क्या क्या करवाया। क्लच का हाउसिंग, पिकअप के लिए इसका क्लच का हाउसिंग के जो अंदर के रिपीट है वो चेंज करवाई है, और पिकअप को लेके भी जो है इसमें प्रॉब्लम थी। दूसरा ऑयल पंप ये हो गया। अब अपने क्रैंक हो गया कंप्लीट। अभी जो मैं इसमें नया पिस्टन देखिए उषा कंपनी का पिस्टन जो है मैंने बोर करवाया है। कस्टमर का बजट कम था तो मैंने 6-7 हज़ार रुपये जो है उनको बताए हैं, तो उनके अंदर 6 हज़ार रुपये बताए हैं लगभग। तो उसके अंदर देखिए मैंने बैरिंग सारे एनबीसी के चेंज करवा दिए, और वॉल टीवीएस के जो है जेन्युइन वॉल जो है मैंने इसमें डलवाया, जेन्युइन टाइमिंग चेन है। और इसका देखिए कैम शाफ्ट दिखा देता हूँ। कैम शाफ्ट के दोनों बैरिंग चेंज करवाए, बट कैम शाफ्ट को देखिए क्या कंडीशन कर रखी है पहले से। कंडीशन जो है ये कैम शाफ्ट की कंडीशन बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हुई इस कैम शाफ्ट के अंदर। पहले भी इसके बैरिंग चेंज करवाए थे, लोकल बैरिंग डलवा दी थे इसके अंदर। अभी एनबीसी के बैरिंग जो है मैंने इसमें डलवा दिए हैं। और अभी देखिए वाल्व जेन्युइन आ गए, टाइमिंग चेन, पिस्टन भी अपना बढ़िया कंपनी का डाल दिया इसमें वाल्व भी देखिए काम किया हुआ था। वाल देखिए बिल्कुल जो है एकदम से कट रखे थे वाल इसके, बिल्कुल वाल का कंडीशन जो है बहुत ही गंदा हो रखा था। और दूसरा इसमें प्रेशर प्लेट है। देखिए प्रेशर प्लेट जो है ये प्रेशर प्लेट इसमें से एक प्लेट जो है बहुत ही जल के एकदम से जो है ख़राब हो गई है। और इसके हब सेंटर भी मैकिनो कंपनी के डाले हुए हैं। इसके अंदर जो है हब सेंटर यूज़ किए गए थे, मैकिनो कंपनी के जो है हब सेंटर चेंज किए गए थे, तो ये भी मैं जो है इसमें बदलने वाला हूँ। और दूसरा इसका प्रेशर प्लेट जो है, तो देखिए प्रेशर प्लेट मुझे टीवीएस का तो मिला नहीं, बाकी देखिए हीरो कंपनी का है। हीरो की जो 100 सीसी बाइक आती है उसका प्रेशर प्लेट जो है मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ। सेम टू सेम आता है, देखिए आप एक्यूरेट आता है बिल्कुल, मैंने पहले भी यूज़ किया है। लेकिन प्रेशर प्लेट जो मैं हीरो की गाड़ी की जो है यूज़ कर रहा हूँ उसके अंदर, तो क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट सारी नहीं डलेंगी। तो इसका प्राइमरी गियर तो ओके था बिल्कुल, और ऑयल पंप भी ठीक निकला है। तो देखिए 2-3 चीज़ें जो है
तो 2-3 चीज़ें जो है इस गाड़ी के अंदर, आवाज़ का जो है बहुत बड़ा इशू था, आवाज़ भी कर रहा था इंजन, बार बार जो है वाइट स्मोक दे रहा था। तो देखिए दूसरा एक ये है, ये क्लच प्लेट जो क्लच हाउसिंग होती है उसके बाहर जो बेरिंग लगता है प्रेस करने के लिए, इस बेरिंग से भी बहुत बड़ी आवाज़ आती है। और दूसरा जो है TVS की सारी गाड़ी में, विक्टर हुई, स्टार सिटी प्लस हुई, स्पोर्ट, उनमें जो ये बुश लगता है इसके अंदर क्लच के अंदर, तो ये अगर लूज़ रहेगा तो इससे भी जो है गाड़ी के अंदर आवाज़ आएगी। तो एक ये मैंने जो चीज़ें आपको बताई, ये चीज़ें अगर आप अपने इंजन में करवा दोगे तो इंजन जो है काफ़ी बढ़िया चलेगा, एकदम इंजन फर्स्ट क्लास चलेगा। तो अभी देखिए इस गाड़ी के अंदर जो है मैं डायरेक्टली इंजन का फिटिंग नहीं दिखाऊंगा, सब कंप्लीट पूरा इंजन जो है कंप्लीटली जो है तैयार करके और आपको इसका साउंड सुनाऊंगा, डायरेक्ट गाड़ी का साउंड कैसा आए थे। तो चैम्बर वगैरह जो है सब मैंने अच्छे से क्लीन कर लिए हैं, बिल्कुल मस्त तरीके से एकदम से। और अभी जो इसका साउंड सुनाता हूँ, तो मेन जो साउंड की चीज़ें होती है, टाइमिंग चेन होती है, क्रैंक शाफ्ट होती है, पिस्टन और बेरिंग्स जो है आपको जरूर चेक करने हैं। इसके बेरिंग्स में जो है बहुत बढ़िया 3 बार इंजन खुल गया, 3 बार जो है हाफ इंजन का काम किया है। और क्लच प्लेट डाली इसमें, MK कंपनी की जो है क्लच प्लेट निकली है इसके अंदर। क्लच प्लेट भी थोड़ा सा जो है इतनी नहीं चल पाती है MK कंपनी की, जितना कस्टमर को चाहिए होता है उतना नहीं चल पाती हैं। तो जिस हिसाब से कस्टमर काम करवाता है उसी हिसाब से जो है पैसे लगते हैं। तो पैसे देखिए मैंने कम ही बताएं फिर भी, और मैंने तो बढ़िया काम कर रहा हूँ एकदम से। पहले तो मेरा सिलेंडर किट का जो है वो था डालने का, सिलेंडर किट डालने की बात हो रही थी। सिलेंडर किट की रेट जो है मैंने फिर ट्राई की, तो कस्टमर ने बोला कि सिलेंडर किट जो है इसमें बहुत महंगा रह जाएगा, तो आप मेरा काम ऐसे भी कर सकते हैं। तो मैं सिलेंडर किट भी डाल सकता था, और ऐसा नहीं है कि पिस्टन नहीं चलेगा, पिस्टन बहुत बढ़िया चलेगा। अभी तक मेरे 2-3 साल से इंजन बनाए हुए हैं, बढ़िया चल रहे हैं, 3 से 4 साल हो गए, इंजन मस्त चल रहे हैं, एकदम बढ़िया चल रहे हैं, जिनमें मैंने जो है पिस्टन चेंज करवाया है। तो अभी देखिए सब इसमें हो सकेगा तो मैं हब सेंटर भी इसके चेंज कर दूंगा। सही है हब सेंटर, बट मुझे लग रहा है डाउट उनके अंदर, तो मैं चेंज कर दूंगा। प्रेशर प्लेस, क्लच प्लेस और चेंज करवा रहा हूँ। और इसका ये जो है हाउसिंग, इसको जो है मैंने अच्छे से रिपेयर करवा दिया है। तो बस इतना ही आज के लिए, और वीडियो में जो है इंजन पूरा तैयार करने के बाद जो है डायरेक्टली इसका साउंड सुनाता हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए यही वो स्पोर्ट बाइक है जिसका इंजन जो है अभी मैंने रिबिल्ड किया है, तो वीडियो डाला था इंजन का। तो ये वही इंजन है, इंजन को जो है इसके अंदर लगा दिया है मैंने। और अभी देखिए गाड़ी वॉशिंग के लिए आई है, तो मैं इसका जल्दी से जो आपको इसका साउंड सुना देता हूँ। गाड़ी का साउंड किस तरीके का, मस्त एकदम से बढ़िया साउंड है, होंडा शाइन गाड़ी की जैसे जो है आवाज़ कर रही है गाड़ी। तो देखिए ये क्या, इग्निशन ऑन, और ये देखिए फर्स्ट सेल्फ, और गाड़ी देखिए स्टार्ट हो गई अपनी। कोई वाइट स्मोक का प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी के अंदर। और गाड़ी का इंजन का साउंड देखिए आप, इंजन का साउंड सुनिए एक बार, मस्त साउंड है एकदम से बढ़िया, जेन्युइन साउंड आया एकदम। कस्टमर को भी साउंड जो अभी मैंने सुनाया तो एकदम से बढ़िया आया, बोला मैंने 3 बार इंजन करवा लिया, साउंड में इस तरह का मज़ा नहीं आता कभी भी। तो मस्त साउंड आया गाड़ी का एकदम से बढ़िया। और देखिए गाड़ी हाफ सेल्फ में स्टार्ट है, ये सेल्फ दबाया और ये स्टार्ट हो गई गाड़ी बिना एक्सीलेटर लिए। गाड़ी जी नॉर्मल आइडल पोजीशन पे है गाड़ी। और ये देखिए मस्त साउंड आया गाड़ी का, एकदम से बढ़िया साउंड आया। तो इस गाड़ी में देखिए मैंने क्या क्या किया है, एक्सीलेटर वायर और क्लच वायर जो है दोनों चेंज किए हैं, और फ्रंट टायर के जो बैरिंग है वो चेंज किए हैं, मीटर वायर चेंज किया है इसका, और पीछे के ब्रेक लेदर जो है वो ख़राब थे, वो डाल दिए मैंने इसके अंदर। तो काफ़ी छोटा मोटा जो है ये काम हो गया। और अराउंड मैंने जो है कस्टमर से 7000 कंप्लीट जो है इसके पैसे लिए हैं इस गाड़ी के पूरे। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं दूसरे किसी वीडियो में।